अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये गाड़ी है कोरोला 2013 मॉडल है। ये करीब 7-8 के बाद से ऐसे ही आती है, यही शक्ल है इसकी। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी चेन आवाज़ कर रही थी, चेन बिल्कुल लूज हो गई थी। तो किसी बंदे ने उनको बोला कि इसकी पूरी है टाइमिंग कवर वगैरह पूरा खोलना पड़ेगा। तो बंद गाड़ी मेरे पास आई है, तभी इसको हम शॉर्टकट में कर रहे हैं। इसका प्रॉब्लम ये हुआ था, इसका जो है ना ये बिल्कुल जाम हो गया। ये देख सकते हैं, इसको चाहे मैं कुछ भी कर लूँ ये हिलने को तैयार नहीं। अंदर था तो मैंने उसको जो है कोशिश किया किसी तरीके से इसको खोल दूं। तो स्क्रू ड्राइवर मैंने लगा के इसको दबाने की कोशिश की, मगर ये टेढ़ा हो गया। ये देखते ये पिन टेढ़ी हो गई, मगर ये ओपन नहीं हुई। और तो फिर हमने नया मंगा लिया। अभी इसमें ये देख सकते हैं, इसमें लॉक दिया हुआ, ये लॉक है। अब इसको जैसे यहाँ से दबाएंगे, ठीक है, जैसे यहाँ से दबाएंगे तुरंत ये खुल के पूरा बाहर आ जाएगा। ये यहाँ तक ऐसे इतना लंबा आ जाएगा ये। तो अभी लॉक कर खोल दूंगा तो मसला हो जाएगा, फिर मेरे को परेशानी होगी बैठाने में। और ये चेन हमने निकाल दिया। इसकी जो टेंशनर आती है वो पीछे साइड में आती है। ये इंजन देख सकते हैं, कैमरी में भी है, हाइलॉक्स गाड़ी में भी है, 2TR इंजन है, वो कई सारी गाड़ियों में है। तो उसके लिए जो है हमने जुगाड़ लगाया है। ये देख सकते हैं, ये चेन, ये मैंने चेन को लगा दिया है, तार से बांध के रखा है। ये देख रहे हैं, ये तार को मैंने लास्ट से यहाँ टाइट कर दिया है खींच के, ताकि वापस ना जाने पाए। और ये जो है अभी ये ढीला है, ये देख सकते हैं ढीला है। तो इसको बल्ब वाल लगा के और टाइट करेंगे तो ये आराम से इंशाल्लाह हो जाएगा। मैं करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये चेन लगती है पीछे साइड में, मैं वो भी दिखाता हूँ आपको। ये हमने कर दिया टाइट, इसको वाल लगा दिया अंदर। ये वाल है ना, ये अंदर ये वाल है, और लगा के हमने टाइट कर दिया है। बहुत बेहतरीन तरीके से टाइट हो गई है। ये चेन का प्ले देख सकते हैं, अभी बिल्कुल नहीं है। ये चेन है, बिल्कुल प्ले नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा प्ले था इसके अंदर। और ये होता है ऑयल ना बदली करने की वजह से टाइम पे। अब देख सकते हैं अंदर की हालत कैसी है। ये अंदर की हालत, ऑयल कितना अंदर गंदा है। बहुत ज़्यादा तो नहीं है, और ये वाल खुला है और ये सीन हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी कंप्लीट कर दिया और गाड़ी गाड़ी कंप्लीट हो गई। और अल्हम्दुलिल्लाह चैन का आवाज़ वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो गई।